भाई माइस पतंग उड़ा रहा है। मेरे साथ फैसल भाई। हम जा रहे खाना खाने को। हम पहुँचे नर्सरी रोड पे। गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म। अब हम धक्का मार रहे। ये हुजैब भाई ये हुजैब भाई से मैं हाथ मिला रहा। ये ले रहा देखो, गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हो गया था। ये अफजर भाई आए देखो, उन्होंने भी हाथ मिला रहे मेरे को। फिर हाथ मिला के उन्होंने भी चले गए। देखो गाड़ी का मैं ढक्कन खोल रहा, ढक्कन खुल गया। देखो अब वाटर का ढक्कन खोल रहा। देखो अब पेट्रोल डाल रहा। देखो पेट्रोल गोल गोल करके घूम के अंदर जा रहा। देखो गया, देखो सीट बंद कर दिया। देखो ये साथ पतंग उड़ा रहा, देखो तागे से पतंग कट के जा रही। देखो कैसा गिरती है, देखो वो गरम गरम नान निकाल रहे। देखो कैसे दिखते हैं। तो ले लिया। मेंबर देखो पैक कर रहे। घर को आया देखो नान लेके।